बारिश में अधूरी मोहब्बत, बारिश में अधूरी मोहब्बत। बारिश हमेशा से मुझे अच्छी लगती थी, लेकिन उस साल की बारिश ने मेरी जिंदगी का मतलब ही बदल दिया था। आसमान से गिरती हर बूंद मुझे उसकी याद दिलाती थी। सड़कें भीगी हुई थी, पेड़ों से पानी टपक रहा था और हवा में मिट्टी की खुशबू घुली हुई थी। मगर मेरे दिल के अंदर एक ऐसी उदासी थी जिसे कोई मौसम ठीक नहीं कर सकता था। उससे मेरी पहली मुलाकात भी बारिश में ही हुई थी। मैं बस स्टॉप पर खड़ा बारिश रुकने का इंतजार कर रहा था। मेरे हाथ में एक पुरानी किताब थी और सिर पर छोटी सी छतरी। तभी वो दौड़ती हुई आई और मेरी छतरी के नीचे आकर खड़ी हो गई। थोड़ी देर के लिए मुझे भी बचा लीजिए, उसने मुस्कुराकर कहा। मैंने कुछ नहीं कहा, बस छतरी थोड़ी उसकी तरफ कर दी। उसने मेरी तरफ देखा और बोली, आप हमेशा इतने खामोश रहते हैं। मैंने मुस्कुराकर जवाब दिया, शायद सही इंसान के सामने बोलना अभी सीखा नहीं। वह हंस पड़ी। उसकी वो हंसी आज भी मेरे कानों में गूंजती है। उस दिन बारिश लगभग 1 घंटे तक होती रही, लेकिन मुझे लगा जैसे समय पहली बार मेरे लिए रुक गया हो। बस आई तो वो उसमें बैठकर चली गई। जाने से पहले उसने खिड़की से हाथ हिलाया और कहा, फिर मिलेंगे। मुझे नहीं पता था कि यही 2 शब्द मेरी जिंदगी की सबसे खूबसूरत और सबसे दर्दनाक याद बन जाएंगे। हम दोबारा मिले फिर तीसरी बार, फिर रोज मिलने लगे। कभी चाय के बहाने, कभी किताब के बहाने, कभी बेवजह। धीरे धीरे हमारी बातें घंटों तक चलने लगी। वो अपने सपनों के बारे में बताती और मैं चुपचाप उसकी बातें सुनता रहता। उसे बारिश बहुत पसंद थी। वो कहती थी, बारिश में इंसान अपने सारे दुख छिपा सकता है। मैं कहता, लेकिन आंखों के आंसू। वो मुस्कुरा कर कहती, उन्हें बारिश का हिस्सा समझ लेना। मैंने उसी वक्त महसूस कर लिया था कि मैं उससे प्यार करने लगा हूँ। लेकिन प्यार का इजहार करने की हिम्मत मुझ में कभी नहीं आई। मुझे डर था कि अगर मैंने अपने दिल की बात कह दी और उसने मना कर दिया, तो शायद वो भी मुझसे दूर हो जाएगी। इसलिए मैंने अपनी मोहब्बत को दोस्ती के पर्दे के पीछे छुपा लिया। वो मुझे अपना सबसे अच्छा दोस्त समझती थी और मैं उसे अपनी पूरी दुनिया। एक दिन उसने अचानक कहा, मुझे तुमसे कुछ कहना है। मेरे दिल की धड़कन तेज हो गई। क्या? उसने नीचे देखते हुए कहा। घर वाले मेरी शादी तय कर रहे हैं। मेरे चेहरे की मुस्कान वही खत्म हो गई। मैंने खुद को संभालते हुए पूछा, तुम खुश हो? उसने कुछ पल चुप रहकर कहा,
पता नहीं। मैंने चाहा कि उसी पल कह दूं कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। कह दूं कि तुम्हारे बिना मेरी जिंदगी अधूरी है। कह दूं कि अगर तुम चाहो तो मैं सारी दुनिया से लड़ सकता हूँ। लेकिन मेरी आवाज मेरे गले में ही अटक गई। मैंने सिर्फ इतना कहा, अगर तुम्हारी खुशी इसमें है तो मैं तुम्हारे लिए खुश हूँ। उसने मेरी आंखों में देखा, शायद वो कुछ पढ़ना चाहती थी। शायद उसे भी मेरे दिल का सच पता था। लेकिन उसने कुछ नहीं पूछा। उस शाम हम उसी बस स्टॉप पर बैठे रहे जहाँ पहले बार मिले थे। बारिश हो रही थी, दोनों खामोश थे। फिर उसने धीरे से कहा, अगर जिंदगी ने हमें दोबारा मौका दिया तो क्या तुम मुझे पहचान लोगे? मेरी आंखें भर आई। मैंने कहा, तुम्हें भूलना कभी सीखा ही नहीं। तो पहचानने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वो रो पड़ी। उस दिन पहली बार मैंने उसका हाथ पकड़ा। बहुत देर तक। फिर उसने अपना हाथ धीरे से छुड़ा लिया। काश उसने कहा, मैंने बारिश में अधूरी मोहब्बत, बारिश में अधूरी मोहब्बत। बारिश हमेशा से मुझे अच्छी लगती थी, लेकिन उस साल की बारिश ने मेरी जिंदगी का मतलब ही बदल दिया था। आसमान से गिरती हर बूंद मुझे उसकी याद दिलाती थी। सड़कें भीगी हुई थी, पेड़ों से पानी टपक रहा था और हवा में मिट्टी की खुशबू घुली हुई थी। मगर मेरे दिल के अंदर एक ऐसी उदासी थी जिसे कोई मौसम ठीक नहीं कर सकता था। उससे मेरी पहली मुलाकात भी बारिश में ही हुई थी। मैं बस स्टॉप पर खड़ा बारिश रुकने का इंतजार कर रहा था। मेरे हाथ में एक पुरानी किताब थी और सिर पर छोटी सी छतरी। तभी वो दौड़ती हुई आई और मेरी छतरी के नीचे आकर खड़ी हो गई। थोड़ी देर के लिए मुझे भी बचा लीजिए, उसने मुस्कुराकर कहा। मैंने कुछ नहीं कहा, बस छतरी थोड़ी उसकी तरफ कर दी। उसने मेरी तरफ देखा और बोली, आप हमेशा इतने खामोश रहते हैं। मैंने मुस्कुराकर जवाब दिया, शायद सही इंसान के सामने बोलना अभी सीखा नहीं। वह हंस पड़ी। उसकी वो हंसी आज भी मेरे कानों में गूंजती है। उस दिन बारिश लगभग 1 घंटे तक होती रही, लेकिन मुझे लगा जैसे समय पहली बार मेरे लिए रुक गया हो। बस आई तो वो उसमें बैठकर चली गई। जाने से पहले उसने खिड़की से हाथ हिलाया और कहा, फिर मिलेंगे। मुझे नहीं पता था कि यही 2 शब्द मेरी जिंदगी की सबसे खूबसूरत और सबसे दर्दनाक याद बन जाएंगे। हम दोबारा मिले फिर तीसरी बार, फिर रोज मिलने लगे। कभी चाय के बहाने,
कभी किताब के बहाने, कभी बेवजह। धीरे धीरे हमारी बातें घंटों तक चलने लगी। वो अपने सपनों के बारे में बताती और मैं चुपचाप उसकी बातें सुनता रहता। उसे बारिश बहुत पसंद थी। वो कहती थी, बारिश में इंसान अपने सारे दुख छिपा सकता है। मैं कहता, लेकिन आंखों के आंसू। वो मुस्कुरा कर कहती, उन्हें बारिश का हिस्सा समझ लेना। मैंने उसी वक्त महसूस कर लिया था कि मैं उससे प्यार करने लगा हूँ। लेकिन प्यार का इजहार करने की हिम्मत मुझ में कभी नहीं आई। मुझे डर था कि अगर मैंने अपने दिल की बात कह दी और उसने मना कर दिया, तो शायद वो भी मुझसे दूर हो जाएगी। इसलिए मैंने अपनी मोहब्बत को दोस्ती के पर्दे के पीछे छुपा लिया। वो मुझे अपना सबसे अच्छा दोस्त समझती थी और मैं उसे अपनी पूरी दुनिया। एक दिन उसने अचानक कहा, मुझे तुमसे कुछ कहना है। मेरे दिल की धड़कन तेज हो गई। क्या? उसने नीचे देखते हुए कहा, घर वाले मेरी शादी तय कर रहे हैं। मेरे चेहरे की मुस्कान वही खत्म हो गई। मैंने खुद को संभालते हुए पूछा, तुम खुश हो? उसने कुछ पल चुप रहकर कहा, पता नहीं। मैंने चाहा कि उसी पल कह दूं कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। कह दूं कि तुम्हारे बिना मेरी जिंदगी अधूरी है। कह दूं कि अगर तुम चाहो तो मैं सारी दुनिया से लड़ सकता हूँ। लेकिन मेरी आवाज मेरे गले में ही अटक गई। मैंने सिर्फ इतना कहा, अगर तुम्हारी खुशी इसमें है तो मैं तुम्हारे लिए खुश हूँ। उसने मेरी आंखों में देखा, शायद वो कुछ पढ़ना चाहती थी। शायद उसे भी मेरे दिल का सच पता था। लेकिन उसने कुछ नहीं पूछा। उस शाम हम उसी बस स्टॉप पर बैठे रहे जहाँ पहले बार मिले थे। बारिश हो रही थी, दोनों खामोश थे। फिर उसने धीरे से कहा, अगर जिंदगी ने हमें दोबारा मौका दिया, तो क्या तुम मुझे पहचान लोगे? मेरी आंखें भर आई। मैंने कहा, तुम्हें भूलना कभी सीखा ही नहीं। तो पहचानने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वो रो पड़ी। उस दिन पहली बार मैंने उसका हाथ पकड़ा। बहुत देर तक। फिर उसने अपना हाथ धीरे से छुड़ा लिया। काश उसने कहा, मैंने बारिश में अधूरी मोहब्बत। बारिश में अधूरी मोहब्बत। बारिश हमेशा से मुझे अच्छी लगती थी, लेकिन उस साल की बारिश ने मेरी जिंदगी का मतलब ही बदल दिया था। आसमान से गिरती हर बूंद मुझे उसकी याद दिलाती थी। सड़कें भीगी हुई थी, पेड़ों से पानी टपक रहा था और हवा में मिट्टी की खुशबू घुली हुई थी। मगर मेरे दिल के अंदर एक ऐसी उदासी थी जिसे कोई मौसम ठीक नहीं कर सकता था। उससे मेरी पहली मुलाकात भी बारिश में ही हुई थी। मैं बस स्टॉप पर खड़ा बारिश रुकने का इंतजार कर रहा था।
मेरे हाथ में एक पुरानी किताब थी और सिर पर छोटी सी छतरी। तभी वो दौड़ती हुई आई और मेरी छतरी के नीचे आकर खड़ी हो गई। थोड़ी देर के लिए मुझे भी बचा लीजिए, उसने मुस्कुराकर कहा। मैंने कुछ नहीं कहा, बस छतरी थोड़ी उसकी तरफ कर दी। उसने मेरी तरफ देखा और बोली, आप हमेशा इतने खामोश रहते हैं। मैंने मुस्कुराकर जवाब दिया, शायद सही इंसान के सामने बोलना अभी सीखा नहीं। वह हंस पड़ी। उसकी वो हंसी आज भी मेरे कानों में गूंजती है। उस दिन बारिश लगभग 1 घंटे तक होती रही, लेकिन मुझे लगा जैसे समय पहली बार मेरे लिए रुक गया हो। बस आई तो वो उसमें बैठकर चली गई। जाने से पहले उसने खिड़की से हाथ हिलाया और कहा, फिर मिलेंगे। मुझे नहीं पता था कि यही 2 शब्द मेरी जिंदगी की सबसे खूबसूरत और सबसे दर्दनाक याद बन जाएंगे। हम दोबारा मिले फिर तीसरी बार, फिर रोज मिलने लगे। कभी चाय के बहाने, कभी किताब के बहाने, कभी बेवजह। धीरे धीरे हमारी बातें घंटों तक चलने लगी। वो अपने सपनों के बारे में बताती और मैं चुपचाप उसकी बातें सुनता रहता। उसे बारिश बहुत पसंद थी। वो कहती थी, बारिश में इंसान अपने सारे दुख छिपा सकता है। मैं कहता, लेकिन आंखों के आंसू। वो मुस्कुरा कर कहती, उन्हें बारिश का हिस्सा समझ लेना। मैंने उसी वक्त महसूस कर लिया था कि मैं उससे प्यार करने लगा हूँ। लेकिन प्यार का इजहार करने की हिम्मत मुझ में कभी नहीं आई। मुझे डर था कि अगर मैंने अपने दिल की बात कह दी और उसने मना कर दिया, तो शायद वो भी मुझसे दूर हो जाएगी। इसलिए मैंने अपनी मोहब्बत को दोस्ती के पर्दे के पीछे छुपा लिया। वो मुझे अपना सबसे अच्छा दोस्त समझती थी और मैं उसे अपनी पूरी दुनिया। एक दिन उसने अचानक कहा, मुझे तुमसे कुछ कहना है। मेरे दिल की धड़कन तेज हो गई। क्या? उसने नीचे देखते हुए कहा। घर वाले मेरी शादी तय कर रहे हैं। मेरे चेहरे की मुस्कान वही खत्म हो गई। मैंने खुद को संभालते हुए पूछा, तुम खुश हो? उसने कुछ पल चुप रहकर कहा, पता नहीं। मैंने चाहा कि उसी पल कह दूं कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। कह दूं कि तुम्हारे बिना मेरी जिंदगी अधूरी है। कह दूं कि अगर तुम चाहो तो मैं सारी दुनिया से लड़ सकता हूँ। लेकिन मेरी आवाज मेरे गले में ही अटक गई। मैंने सिर्फ इतना कहा, अगर तुम्हारी खुशी इसमें है तो मैं तुम्हारे लिए खुश हूँ। उसने मेरी आंखों में देखा, शायद वो कुछ पढ़ना चाहती थी। शायद उसे भी मेरे दिल का सच पता था। लेकिन उसने कुछ नहीं पूछा। उस शाम हम उसी बस स्टॉप पर बैठे रहे जहाँ पहले बार मिले थे। बारिश हो रही थी, दोनों खामोश थे। फिर उसने धीरे से कहा, अगर जिंदगी ने हमें दोबारा मौका दिया, तो क्या तुम मुझे पहचान लोगे? मेरी आंखें भर आई। मैंने कहा, तुम्हें भूलना कभी सीखा ही नहीं। तो पहचानने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वो रो पड़ी।
दिन पहली बार मैंने उसका हाथ पकड़ा, बहुत देर तक। फिर उसने अपना हाथ धीरे से छुड़ा लिया। काश उसने कहा, मैंने बारिश में अधूरी मोहब्बत, बारिश में अधूरी मोहब्बत। बारिश हमेशा से मुझे अच्छी लगती थी, लेकिन उस साल की बारिश ने मेरी जिंदगी का मतलब ही बदल दिया था। आसमान से गिरती हर बूंद मुझे उसकी याद दिलाती थी। सड़कें भीगी हुई थी, पेड़ों से पानी टपक रहा था और हवा में मिट्टी की खुशबू घुली हुई थी। मगर मेरे दिल के अंदर एक ऐसी उदासी थी जिसे कोई मौसम ठीक नहीं कर सकता था। उससे मेरी पहली मुलाकात भी बारिश में ही हुई थी। मैं बस स्टॉप पर खड़ा बारिश रुकने का इंतजार कर रहा था। मेरे हाथ में एक पुरानी किताब थी और सिर पर छोटी सी छतरी। तभी वो दौड़ती हुई आई और मेरी छतरी के नीचे आकर खड़ी हो गई। थोड़ी देर के लिए मुझे भी बचा लीजिए, उसने मुस्कुराकर कहा। मैंने कुछ नहीं कहा, बस छतरी थोड़ी उसकी तरफ कर दी। उसने मेरी तरफ देखा और बोली, आप हमेशा इतने खामोश रहते हैं। मैंने मुस्कुराकर जवाब दिया, शायद सही इंसान के सामने बोलना अभी सीखा नहीं। वह हंस पड़ी। उसकी वो हंसी आज भी मेरे कानों में गूंजती है। उस दिन बारिश लगभग 1 घंटे तक होती रही, लेकिन मुझे लगा जैसे समय पहली बार मेरे लिए रुक गया हो। बस आई तो वो उसमें बैठकर चली गई। जाने से पहले उसने खिड़की से हाथ हिलाया और कहा, फिर मिलेंगे। मुझे नहीं पता था कि यही 2 शब्द मेरी जिंदगी की सबसे खूबसूरत और सबसे दर्दनाक याद बन जाएंगे। हम दोबारा मिले फिर तीसरी बार, फिर रोज मिलने लगे। कभी चाय के बहाने, कभी किताब के बहाने, कभी बेवजह। धीरे धीरे हमारी बातें घंटों तक चलने लगी। वो अपने सपनों के बारे में बताती और मैं चुपचाप उसकी बातें सुनता रहता। उसे बारिश बहुत पसंद थी। वो कहती थी, बारिश में इंसान अपने सारे दुख छिपा सकता है। मैं कहता, लेकिन आंखों के आंसू। वो मुस्कुरा कर कहती, उन्हें बारिश का हिस्सा समझ लेना। मैंने उसी वक्त महसूस कर लिया था कि मैं उससे प्यार करने लगा हूँ। लेकिन प्यार का इजहार करने की हिम्मत मुझ में कभी नहीं आई। मुझे डर था कि अगर मैंने अपने दिल की बात कह दी और उसने मना कर दिया, तो शायद वो भी मुझसे दूर हो जाएगी। इसलिए मैंने अपनी मोहब्बत को दोस्ती के पर्दे के पीछे छुपा लिया। वो मुझे अपना सबसे अच्छा दोस्त समझती थी और मैं उसे अपनी पूरी दुनिया।
एक दिन उसने अचानक कहा, मुझे तुमसे कुछ कहना है। मेरे दिल की धड़कन तेज हो गई। क्या? उसने नीचे देखते हुए कहा। घर वाले मेरी शादी तय कर रहे हैं। मेरे चेहरे की मुस्कान वही खत्म हो गई। मैंने खुद को संभालते हुए पूछा, तुम खुश हो? उसने कुछ पल चुप रहकर कहा, पता नहीं। मैंने चाहा कि उसी पल कह दूं कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। कह दूं कि तुम्हारे बिना मेरी जिंदगी अधूरी है। कह दूं कि अगर तुम चाहो तो मैं सारी दुनिया से लड़ सकता हूँ। लेकिन मेरी आवाज मेरे गले में ही अटक गई। मैंने सिर्फ इतना कहा, अगर तुम्हारी खुशी इसमें है तो मैं तुम्हारे लिए खुश हूँ। उसने मेरी आंखों में देखा, शायद वो कुछ पढ़ना चाहती थी। शायद उसे भी मेरे दिल का सच पता था। लेकिन उसने कुछ नहीं पूछा। उस शाम हम उसी बस स्टॉप पर बैठे रहे जहाँ पहले बार मिले थे। बारिश हो रही थी, दोनों खामोश थे। फिर उसने धीरे से कहा, अगर जिंदगी ने हमें दोबारा मौका दिया तो क्या तुम मुझे पहचान लोगे? मेरी आंखें भर आई। मैंने कहा, तुम्हें भूलना कभी सीखा ही नहीं। तो पहचानने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वो रो पड़ी। उस दिन पहली बार मैंने उसका हाथ पकड़ा। बहुत देर तक। फिर उसने अपना हाथ धीरे से छुड़ा लिया। काश उसने कहा, मैंने बारिश में अधूरी मोहब्बत। बारिश में अधूरी मोहब्बत। बारिश हमेशा से मुझे अच्छी लगती थी, लेकिन उस साल की बारिश ने मेरी जिंदगी का मतलब ही बदल दिया था। आसमान से गिरती हर बूंद मुझे उसकी याद दिलाती थी। सड़कें भीगी हुई थी, पेड़ों से पानी टपक रहा था और हवा में मिट्टी की खुशबू घुली हुई थी। मगर मेरे दिल के अंदर एक ऐसी उदासी थी जिसे कोई मौसम ठीक नहीं कर सकता था। उससे मेरी पहली मुलाकात भी बारिश में ही हुई थी। मैं बस स्टॉप पर खड़ा बारिश रुकने का इंतजार कर रहा था। मेरे हाथ में एक पुरानी किताब थी और सिर पर छोटी सी छतरी। तभी वो दौड़ती हुई आई और मेरी छतरी के नीचे आकर खड़ी हो गई। थोड़ी देर के लिए मुझे भी बचा लीजिए, उसने मुस्कुराकर कहा। मैंने कुछ नहीं कहा, बस छतरी थोड़ी उसकी तरफ कर दी। उसने मेरी तरफ देखा और बोली, आप हमेशा इतने खामोश रहते हैं। मैंने मुस्कुराकर जवाब दिया, शायद सही इंसान के सामने बोलना अभी सीखा नहीं। वह हंस पड़ी। उसकी वो हंसी आज भी मेरे कानों में गूंजती है। उस दिन बारिश लगभग 1 घंटे तक होती रही, लेकिन मुझे लगा जैसे समय पहली बार मेरे लिए रुक गया हो। बस आई तो वो उसमें बैठकर चली गई। जाने से पहले उसने खिड़की से हाथ हिलाया और कहा, फिर मिलेंगे। मुझे नहीं पता था कि यही दूर
सबसे खूबसूरत और सबसे दर्दनाक याद बन जाएंगे। हम दोबारा मिले फिर तीसरी बार, फिर रोज मिलने लगे। कभी चाय के बहाने, कभी किताब के बहाने, कभी बेवजह। धीरे धीरे हमारी बातें घंटों तक चलने लगी। वो अपने सपनों के बारे में बताती और मैं चुपचाप उसकी बातें सुनता रहता। उसे बारिश बहुत पसंद थी। वो कहती थी, बारिश में इंसान अपने सारे दुख छिपा सकता है। मैं कहता, लेकिन आंखों के आंसू। वो मुस्कुरा कर कहती, उन्हें बारिश का हिस्सा समझ लेना। मैंने उसी वक्त महसूस कर लिया था कि मैं उससे प्यार करने लगा हूँ। लेकिन प्यार का इजहार करने की हिम्मत मुझ में कभी नहीं आई। मुझे डर था कि अगर मैंने अपने दिल की बात कह दी और उसने मना कर दिया, तो शायद वो भी मुझसे दूर हो जाएगी। इसलिए मैंने अपनी मोहब्बत को दोस्ती के पर्दे के पीछे छुपा लिया। वो मुझे अपना सबसे अच्छा दोस्त समझती थी और मैं उसे अपनी पूरी दुनिया। एक दिन उसने अचानक कहा, मुझे तुमसे कुछ कहना है। मेरे दिल की धड़कन तेज हो गई। क्या? उसने नीचे देखते हुए कहा, घर वाले मेरी शादी तय कर रहे हैं। मेरे चेहरे की मुस्कान वही खत्म हो गई। मैंने खुद को संभालते हुए पूछा, तुम खुश हो? उसने कुछ पल चुप रहकर कहा, पता नहीं। मैंने चाहा कि उसी पल कह दूं कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। कह दूं कि तुम्हारे बिना मेरी जिंदगी अधूरी है। कह दूं कि अगर तुम चाहो तो मैं सारी दुनिया से लड़ सकता हूँ। लेकिन मेरी आवाज मेरे गले में ही अटक गई। मैंने सिर्फ इतना कहा, अगर तुम्हारी खुशी इसमें है तो मैं तुम्हारे लिए खुश हूँ। उसने मेरी आंखों में देखा, शायद वो कुछ पढ़ना चाहती थी। शायद उसे भी मेरे दिल का सच पता था। लेकिन उसने कुछ नहीं पूछा। उस शाम हम उसी बस स्टॉप पर बैठे रहे जहाँ पहले बार मिले थे। बारिश हो रही थी, दोनों खामोश थे। फिर उसने धीरे से कहा, अगर जिंदगी ने हमें दोबारा मौका दिया, तो क्या तुम मुझे पहचान लोगे? मेरी आंखें भर आई। मैंने कहा, तुम्हें भूलना कभी सीखा ही नहीं। तो पहचानने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वो रो पड़ी। उस दिन पहली बार मैंने उसका हाथ पकड़ा। बहुत देर तक। फिर उसने अपना हाथ धीरे से छुड़ा लिया। काश उसने कहा, मैंने बारिश में अधूरी मोहब्बत। बारिश में अधूरी मोहब्बत। बारिश हमेशा से मुझे अच्छी लगती थी, लेकिन उस साल की बारिश ने मेरी जिंदगी का मतलब ही बदल दिया था। आसमान से गिरती हर बूंद मुझे उसकी याद दिलाती थी। सड़कें भीगी हुई थी, पेड़ों से पानी टपक रहा था और हवा में मिट्टी की खुशबू घुली हुई थी। मगर मेरे दिल के अंदर एक ऐसी उदासी थी
जिसे कोई मौसम ठीक नहीं कर सकता था। उससे मेरी पहली मुलाकात भी बारिश में ही हुई थी। मैं बस स्टॉप पर खड़ा बारिश रुकने का इंतजार कर रहा था। मेरे हाथ में एक पुरानी किताब थी और सिर पर छोटी सी छतरी। तभी वो दौड़ती हुई आई और मेरी छतरी के नीचे आकर खड़ी हो गई। थोड़ी देर के लिए मुझे भी बचा लीजिए, उसने मुस्कुराकर कहा। मैंने कुछ नहीं कहा, बस छतरी थोड़ी उसकी तरफ कर दी। उसने मेरी तरफ देखा और बोली, आप हमेशा इतने खामोश रहते हैं। मैंने मुस्कुराकर जवाब दिया, शायद सही इंसान के सामने बोलना अभी सीखा नहीं। वह हंस पड़ी। उसकी वो हंसी आज भी मेरे कानों में गूंजती है। उस दिन बारिश लगभग 1 घंटे तक होती रही, लेकिन मुझे लगा जैसे समय पहली बार मेरे लिए रुक गया हो। बस आई तो वो उसमें बैठकर चली गई। जाने से पहले उसने खिड़की से हाथ हिलाया और कहा, फिर मिलेंगे। मुझे नहीं पता था कि यही 2 शब्द मेरी जिंदगी की सबसे खूबसूरत और सबसे दर्दनाक याद बन जाएंगे। हम दोबारा मिले फिर तीसरी बार, फिर रोज मिलने लगे। कभी चाय के बहाने, कभी किताब के बहाने, कभी बेवजह। धीरे धीरे हमारी बातें घंटों तक चलने लगी। वो अपने सपनों के बारे में बताती और मैं चुपचाप उसकी बातें सुनता रहता। उसे बारिश बहुत पसंद थी। वो कहती थी, बारिश में इंसान अपने सारे दुख छिपा सकता है। मैं कहता, लेकिन आंखों के आंसू। वो मुस्कुरा कर कहती, उन्हें बारिश का हिस्सा समझ लेना। मैंने उसी वक्त महसूस कर लिया था कि मैं उससे प्यार करने लगा हूँ। लेकिन प्यार का इजहार करने की हिम्मत मुझ में कभी नहीं आई। मुझे डर था कि अगर मैंने अपने दिल की बात कह दी और उसने मना कर दिया, तो शायद वो भी मुझसे दूर हो जाएगी। इसलिए मैंने अपनी मोहब्बत को दोस्ती के पर्दे के पीछे छुपा लिया। वो मुझे अपना सबसे अच्छा दोस्त समझती थी और मैं उसे अपनी पूरी दुनिया। एक दिन उसने अचानक कहा, मुझे तुमसे कुछ कहना है। मेरे दिल की धड़कन तेज हो गई। क्या? उसने नीचे देखते हुए कहा। घर वाले मेरी शादी तय कर रहे हैं। मेरे चेहरे की मुस्कान वही खत्म हो गई। मैंने खुद को संभालते हुए पूछा, तुम खुश हो? उसने कुछ पल चुप रहकर कहा, पता नहीं। मैंने चाहा कि उसी पल कह दूं कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। कह दूं कि तुम्हारे बिना मेरी जिंदगी अधूरी है। कह दूं कि अगर तुम चाहो तो मैं सारी दुनिया से लड़ सकता हूँ। लेकिन मेरी आवाज मेरे गले में ही अटक गई। मैंने सिर्फ इतना कहा, अगर तुम्हारी खुशी इसमें है तो मैं तुम्हारे लिए खुश हूँ। उसने मेरी आंखों में देखा, शायद वो कुछ पढ़ना चाहती थी। शायद उसे भी मेरे दिल का सच पता था। लेकिन उसने कुछ नहीं पूछा। उस शाम हम उसी बस स्टॉप पर बैठे रहे जहाँ पहले बार मिले थे। बारिश हो रही थी। दोनों खामोश थे।
फिर उसने धीरे से कहा, अगर जिंदगी ने हमें दोबारा मौका दिया तो क्या तुम मुझे पहचान लोगे? मेरी आंखें भर आई। मैंने कहा, तुम्हें भूलना कभी सीखा ही नहीं। तो पहचानने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वो रो पड़ी। उस दिन पहली बार मैंने उसका हाथ पकड़ा। बहुत देर तक। फिर उसने अपना हाथ धीरे से छुड़ा लिया। काश उसने कहा, मैंने बारिश में अधूरी मोहब्बत, बारिश में अधूरी मोहब्बत। बारिश हमेशा से मुझे अच्छी लगती थी, लेकिन उस साल की बारिश ने मेरी जिंदगी का मतलब ही बदल दिया था। आसमान से गिरती हर बूंद मुझे उसकी याद दिलाती थी।